حي على الفلاح. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا من يرتد منكم عن ديني فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه أذلة على المؤمنين عزة على الكافرين يجاهدون في سبيل الله ولا يخافون لومة لائم ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله واسع عليم. إنما وليكم الله ورسوله والذين آمنوا الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم راقيون. ومن يتول الله ورسوله والذين آمنوا فإنا حزب الله هم الغالبون. صدق الله العظيم. عزیز ساتھیو، ابھی آپ کے سامنے میں نے سورہ مائدہ کی 3 آیتیں پڑھی ہیں. ان آیتوں میں جو بات آئی ہے، ویسے 4th آیت میں نے چھوڑی ہے. 3 آیتیں ہیں اور 4th آیت جو ہے وہ ایک رکوع سے باہر ہے. سورہ مائدہ کی ان 3 آیتوں میں جو باتیں اللہ رب العزت نے ارشاد فرمائی ہیں، اس کا میں آپ کے سامنے ایک ترجمہ رکھ دوں گا. اس میں وہ اصولی بات شروع میں فرمائی ہیں جو ایک بچہ بھی اپنی زندگی میں استعمال کرتا ہے، اور ایک بڑا بھی، ایک بوڑھا بھی. اور یہ اصول ہے جو اللہ تعالیٰ نے بھی استعمال کیا ہے، وہ یہ ہے، اور اہل ایمان سے بھی یہ بات کہی گئی ہے. تو جو بات کہی گئی ہے پہلی آیت میں، وہ یہ کہی گئی ہے کہ اے ایمان والو، تم میں سے اگر کوئی دین سے پھرتا ہے تو اللہ تعالیٰ عن قریب ایسی قوم کو لائیں گا جس سے اللہ محبت کریں گا، وہ اللہ سے محبت کریں گے. ان کی صفت میں ایک اور بات یہ ہے کہ وہ مومنین کے لیے نرم ہوں گے اور کافر کے لیے جو ہے سخت ہوں گے، اور اللہ کی راہ میں جہاد کریں گے اور کسی ملامت کرنے والے کی ملامت سے نہیں ڈریں گے. یہ اللہ کا فضل ہے جسے وہ چاہتا ہے دیتا ہے، اور اللہ بڑا وسعت رکھنے والا ہے اور علم رکھنے والا ہے. در حقیقت تمہارے دوست جو ہے وہ اللہ اور اس کے رسول ہے، اور وہ لوگ ہیں جو ایمان لائے ہیں، جن کی صفت یہ ہے کہ جو نماز قائم کرتے ہیں اور زکوٰۃ دیتے ہیں اور جھکے ہوئے ہیں. پھر فرمایا کہ جو اللہ اور اس کے رسول کی طرف پلٹے اور اللہ اور اس کے رسول اور اہل ایمان جو خصوصاً ان کی طرف ان کی تولیت ان کو جو ہو ان کو دوست رکھے، ان کا معاملہ یہ ہے کہ وہ اللہ کے حزب ہے، اللہ کا جو ہے حزب اللہ ہے، اور وہی جو ہے غالب ہونے والے ہیں. پھر آخری آیت میں فرمایا کہ اہل ایمان، تم جو ہے ان لوگوں کو اپنا دوست نہ بناؤ جنہوں نے تمہارے دین کو کھیل اور تماشا بنا رکھا ہے. جنہیں اور ان لوگوں کی بات کہی گئی ہے جنہوں نے
खेल तमाशा बनाया है वो लोग वो हैं जिन्हें तुमसे पहले किताब दी गई थी और वो लोग जो कुफार हैं। अल्लाह का तकवा इख्तियार करो अगर तुम मोमिन हो। तो ये चार आयतें हैं। इसकी ज़माने नुज़ूल में और इसके जो है पस मंज़र में जाने की ज़रूरत नहीं है। यहाँ जो पहली बात कही गई है ये उसूली बात है, और मैंने कहा था कि ये जो बच्चा भी है वो भी समझता है, मतलब समझे ना समझे गैर शऊरी तौर पर भी जो है वो इस चीज़ को अपनी ज़िंदगी में बरतता है। अल्लाह ताला ने क्या बात कही है? अल्लाह ताला ने ये बात कही है कि या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ए अहले ईमान, मैं यर्तद्दा मिनकुम अन दीनी, कि जो कोई मेरे दीन से फिरता है तो फसाफा याती अल्लाह, तो अल्लाह ताला जो है उसकी जगह पर किसी और कौम को लाएगा। और ये ऐसी बात है, ये कोई रॉकेट साइंस नहीं है बल्कि बहुत उमूमी बात है। अगर एक बच्चे का खिलौना अगर वो ख़राब हो जाता है तो वो बच्चा क्या करता है? इस्तेमाल नहीं करता, उसको छोड़ देता है, वो नए की डिमांड करता है। वो ये कहता है कि मुझे नया खिलौना चाहिए। क्यों? क्योंकि वो इसके इस्तेमाल में नहीं आ रहा, वो उसके उससे जो उसका मकसद हासिल होना चाहिए वो हासिल नहीं हो रहा है। तो जाहिर सी बात है कि जब मकसद हासिल नहीं हो रहा है तो वो चीज़ को बदल दिया जाए। और दुनिया के किसी भी मामलात में आप देखिए, कोई भी जो प्रोडक्शन होता है या कोई चीज़ बनाई जाती है तो उस चीज़ में जब वो इस्तेमाल में आती हैं, चाहे वो सुई हो या बड़ी से बड़ी कोई चीज़ हो, अगर उससे भी वो मकसद हासिल नहीं हो रहा है या वो उस काम में नहीं आ रही है तो उमूमी रवैया ये है कि उसको बदल दिया जाए, उसको फेंक दिया जाए, उसको ज़ाया कर दिया जाए। ये उमूमी रवैया है और ये होना चाहिए। तो वो लोग जो दीन से फिर रहे हैं या फिरना चाहते हैं या फिर गए हैं, तो अल्लाह ताला को उनकी कोई फ़िक्र करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ये उसूली बात है। ये इंसान ख़ुद समझता है कि जो चीज़ नाकाबिल इस्तेमाल हो या जिससे वो मकसद और उससे वो जो चीज़ हासिल होना चाहिए वो हासिल नहीं हो रही हैं, तो जाहिर सी बात है कि वो ज़ाय हो जाए, उसको ज़ाय कर दिया जाए। अब यहाँ हम देखते हैं कि अहले ईमान से बात कही गई कि जो कोई अपने दीन से फिरना चाहता है तो फिर जाए। तो ये फिरना क्या है? दीन से जो बदलने वाली जो बात है, दीन से हटने वाली जो बात है, ये दो तरह की है। एक तो ये है कि इंसान जो है कुफ्र इख्तियार कर ले, तकज़ीब का रवैया इख्तियार कर ले, इसको कहते हैं ये जो है बड़े वाला जो मामला है, ये बड़ा इर्तदाद है कि आदमी पूरा का पूरा जो है इनकार कर दे या तकज़ीब कर दे। दूसरा ये है कि आदमी जो है इनकार ना करे, तकज़ीब ना करे, लेकिन ये हो कि वो बेअमली इख्तियार करे, वो बेअमल हो जाए, वो बेदीन हो जाए, वो अपने जो अल्लाह और उसके रसूल के अहकामात को जो है पसे पुश्त डाल दे। तो ये उसकी दूसरी शक्ल है कि ये अपने दीन से जो है उस अंदाज में जो है वो फिर गए, अब उस अंदाज में वो बदल गए। तो ये दो तरह का जो है इर्तदाद होता है। एक तो वो है जो तकज़ीब और कुफ्र वाला मामला है, और दूसरा वो है कि जो है बेअमली है और जो है दीन से दूरी वाला मामला है। तो ये दोनों तरह के इर्तदाद हैं। इसके ताल्लुक से फिर अल्लाह ताला ने जो बात रखी है वो ये रखी है कि फिर अगर तुम फिरते हो तो तुम्हारी जगह अल्लाह ताला ऐसी कौम लेकर आएगा। और ऐसा नहीं है कि ये हुआ नहीं है, ये हुआ है, तारीख में ये बात हुई है। पासबा मिल गए काबे को सनम खाने से, है अया फितने तातार के अफसाने से, ये चीज़ हुई है कि तातारियों ने जो कुछ किया, तातारियों का जो कुछ मामला रहा, फिर वहाँ से जो कौम पलटी है, तो वो एक तारीख का एक वाक़या है।
तो ये कोई बहुत बड़ा ऐसा मसला नहीं है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के लिए कोई मुश्किल काम है, बहुत आसान है और ये उसूली चीज़ है। ये इंसान भी दुनिया के मुख्तलिफ चीज़ों के ताल्लुक से ये रवैया अख्तियार करता है। तो अल्लाह ताला ने जो बात कही है कि अहले ईमान, ये अहले ईमान के लिए वार्निंग है, और ऐसा नहीं है कि ये वार्निंग इससे पहले नहीं दी गई या इससे पहले उसको बताया नहीं गया, बल्कि सूरह मोहम्मद के अंदर गालिबन या सूरह अहज़ाब के अंदर वो आयत आ चुकी हैं जो बिल्कुल इससे मिलती जुलती हैं और बहुत पहले आ चुकी है, क्योंकि ये सूरह मायदा की ये आयत है। तो ये तो तकमीली जो अहकाम नाजिल हो रहे हैं, जो कंप्लीट जो हुक्म जो दिए जा रहे हैं अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, ये उस वक्त के हैं, वरना वो धमकी तो पहले मिल चुकी है कि तुम अगर फिरते हो तो मसला नहीं है। तो उसके बाद जो बात कही गई है कि हम ऐसी कौम को लाएंगे और उनकी खसूसियत अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त बता रहे हैं। खसूसियत ये है कि युहिब्बुहुम व युहिब्बूना, और इसमें भी एक बड़ा लतीफ़ वाला मामला है बड़ा, कि इसमें जो तब्दीली है वो कौम ऐसी नहीं है, उसके ताल्लुक से अल्लाह ताला ये कह रहा है कि अल्लाह उनसे मोहब्बत करेगा, वो अल्लाह से मोहब्बत करेंगे। यानी वो कौम जो उसके दीन पर अमल पैरा है और लगी हुई है, तो अल्लाह उससे मोहब्बत करता है, अल्लाह की मोहब्बत पहले मिल रही है। वरना दूसरी तरफ हम जब देखते हैं तो वहाँ ये पता चलता है कि पहले मामला बंदों का होना चाहिए। हम देखते हैं ना कि पहले तुम आओ फिर हम आते हैं, तुम एक कदम आओ हम फिर तुम्हारी तरफ आते हैं, ये वहाँ मामला कुछ और है। लेकिन यहाँ जो सिफत बताई जा रही है, वहाँ पे पहले ही अल्लाह ताला अपनी मोहब्बत की बात कर और ये कह रहे हैं कि युहिब्बुहुम, कि अल्लाह जो है उनसे मोहब्बत करेगा, अपनी मोहब्बत को पहले ही इजहार कर दे रहा है। वह युहिब्बू ना हूँ, और वो जो है अल्लाह से मोहब्बत करेंगे। और अहले ईमान की सिफत बताई गई है कि वल्लज़ीन आमनु अशद्दु हुब्बा लिल्लाह, कि अहले ईमान जो होते हैं वो अल्लाह से शदीद तरीन मोहब्बत करते हैं, इंतहाई शदीद तरीन मोहब्बत करते हैं। और जाहिर सी बात है, आप अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो अहकाम दिए हैं सारे काम को करने के लिए, जिसमें लिल्लाह फिल्लाह की जो बात कही है कि मोमिन का हर काम जो है लिल्लाह फिल्लाह हो, उसी के लिए हो, तो अहले ईमान की खसूसियत जो बताई गई है और उस कौम की खसूसियत जिसको अल्लाह ताला लाएगा उन लोगों के बदले में जो उसके दीन से फिर रहे हैं, हट रहे हैं, ये धमकी है। फिर जो है दूसरी जो सिफत बताई गई है, अज़िल्लतिन अलल मोमिनीन अइज़्ज़तिन अलल काफिरीन, कि वो जो हैं मोमिनीन के मामले में नरम होंगे और काफिर के मामले में जो है सख्त होंगे। ये दूसरी सिफत उनकी बताई गई है कि वो आपस में एक दूसरे से जो है उनका रवैया जो है रहमा हूँ बैनहुम वाला मामला होगा, वो एक दूसरे के मामले एक दूसरे के लिए रहमदिल होंगे, नरम होंगे, एक दूसरे से करीब होंगे, एक दूसरे से जुड़े हुए होंगे, जिसको अहादीस में जिस अंदाज में कहा गया है कि वो हयीन होंगे लयीन होंगे, वो करीब होंगे, वो जो है सहेल होंगे, यानी वो उनसे लोग आसानी से करीब हो जाएंगे, उनसे लोग जो है आसानी से वो लोगों उन लोगों का उनसे मिलना आसान हो जाएगा, और वो एक दूसरे के लिए आजीज़ होंगे। और लेकिन उनका मामला कुफ्र के साथ, अहले कुफ्र के साथ क्या होगा, वो सख्त होगा। हुस्ने सुलूक अपनी जगह है, हुस्ने सुलूक तो सबसे किया जाएगा, हुस्ने सुलूक का मामला सबके साथ यकसा होगा कि आदमी जो है एक मोमिन जो है हर इंसान के साथ, उसको तो हुक्म भी ये है कि वो जानवरों के साथ भी वो रहम करता है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिस तरह जानवरों पर अपना रहम बताते थे, तो अहले ईमान का रवैया ये नहीं है बिल्कुल कि अहले कुफ्र का मामला एकदम इंतहाई जो है उसको कहेंगे कि हुस्ने सुलूक से भी वो बाज आ जाए, बल्कि हुस्ने सुलूक तो चलता रहेगा। साद बिन अबी वकास का मामला क्या हुआ था, उनकी माँ ने जो मामला उनके साथ किया है कि जब उन्होंने ईमान लाया तो उनकी माँ ने जो है बिल्कुल खाना पीना बंद कर दिया, वो अल्लाह के रसूल के पास आए कि क्या करना है,
तो लेकिन रसूल ने कहा कि बात नहीं माननी है, वो होंगी आपकी माँ होंगी लेकिन वो है तो जो है तो काफिर ना, है तो जो है इनकारी ना, वो अल्लाह को मानने वाली तो नहीं है, वो मोमिन तो नहीं है, तो उनकी इताअत नहीं करनी है, उनकी बात नहीं माननी है। हाँ हुस्ने सुलूक की बात अलग है, आप उसने उससे हुस्ने सुलूक कीजिए, अच्छा बर्ताव कीजिए, ये तमाम जो है अहले कुफ्र के साथ ये रवैया अख्तियार किया जा सकता है, लेकिन जब शिर्क और कुफ्र और जो उसूली बात जब आती हैं तो फिर वहाँ जो है मोमिनीन जो है वो सख्त होंगे और ये उनकी सिफत है, और यहाँ अगर वो नर्म होते हैं तो फिर वो मसाइल बढ़ते हैं। तो दूसरी सिफत ये है मोमिनीन की, जिनको अल्लाह ताला जो है किसी कौम के बदले में जब लाता है। फिर जो तीसरी सिफत जो बात कही गई, युजाहिदून फी सबीलिल्लाह, वो अल्लाह की राह में जो है जिहाद करेंगे, वो कोशिशें करेंगे, वो जद्दोजहदें करेंगे और इस तरह की करेंगे मुसलसल के अल्लाह ताला उनके साथ जो मामला रखेगा उनका ये मामला बनेगा कि वो उनकी कोशिशें उनकी जद्दोजहदें और वो जिस अंदाज में जिहाद करेंगे तो वो इतने आगे रहेंगे कि किसी मलामत करने की मलामत करने वाले की मलामत से जो है वो खौफ नहीं खाएंगे। ये उनका मामला है, ये वो सिफत बताई गई है कि जद्दोजहद के मामले में अल्लाह के राह में जो है लगाने वाला मामला जो है उसमें वो इस तरह से आगे बढ़ेंगे कि किसी मलामत करने वाले की मलामत से वो खौफ नहीं खाएंगे। अरे मलामत होती क्या है, ये मलामत अच्छे अंदाज में भी होती हैं, ये मलामत झड़काने वाले अंदाज में भी होती हैं। कोई कहता है कि अच्छा तुम ही हो क्या, तुम ही करने वाले हो क्या, कोई ये, और मलामत में अक्सर जो चीज़ें मिलती हैं वो ताने वाला अंदाज होता है। जब ताने कोई सुनता है, जब उसको ताने मिलते हैं, जैसे आप देखिए सहाबा ने जो ताने सुने हैं, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो ताने मिले हैं कि ये तो फ़ुकरा है, ये तो गुरबा है, ये गरीब है, ये इनके पास तो इनको तो उठने बैठने के सलीके याद नहीं हैं, और ये लोग हैं जो ऐसी बातें कर रहे हैं, ये जो ताने मिलते हैं अच्छे अंदाज में भी मिलते हैं और जो है झिड़काने वाले अंदाज में भी मिलते हैं, ये दोनों दो तरह से मिलते हैं, लेकिन उनका रवैया ये होता है कि वो जो है उसकी परवाह नहीं करते, उसका उससे खौफ नहीं खाते, वो अंगेज कर लेते हैं, उसको बर्दाश्त कर लेते हैं। उनकी क्वालिटी, उनकी सिफत ये बताई गई है। तो अल्लाह ताला जिस कौम को लाएगा उस कौम के मुतालिक ये तीन सिफतें हैं, और अगर किसी कौम को अपनी फिक्र करनी है तो उसको ये चाहिए कि वो कौम अपने अंदर इन तीन सिफतों को पैदा करे, ये तीन सिफत उसके अंदर होना ज़रूरी है, वरना अल्लाह ताला ने जो उसूल बताया है कि हम जो है दूसरी कौम को लेकर आएंगे। दूसरी जो आयत है उसमें जो बातें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाई हैं उसी आयत का आखिरी हिस्सा है, वो ये है कि ज़ालिका फ़ज़लुल्लाह युतीहि मन यशा, कि अल्लाह ताला का ये फ़ज़ल है जिसे चाहता है वो देता है, वल्लाहु वासिउन अलीम, और अल्लाह जो है उसत वाला है और जानने वाला है। उसके बाद में दोस्ती के ताल्लुक से जो आयत आई हैं, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जो बात फरमाई है उसका मैं चंद लफ्ज़ों में आपके सामने रख दूँगा कि अल्लाह ताला ने ये कहा है कि दर हकीकत जो है जो तुम्हारे दोस्त हैं वो अल्लाह और उसके रसूल हैं और जो है अहले ईमान हैं, और अहले ईमान की भी क्वालिटी बताई गई है कि दोस्त है तो कौन है, वो है जो नमाज़ पढ़ते हैं, उसको कायम करते हैं और ज़कात देते हैं और झुके हुए हैं, आजिज़ी इख्तियार किए हुए हैं, ये वो दोस्त हैं। और जो कोई ये मामला रखता है, अल्लाह को दोस्त रखता है, अल्लाह के रसूल को दोस्त रखता है और उन अहले ईमान को दोस्त रखता है, तो उसके ताल्लुक़ से अल्लाह ने जो बात कही कि फ़इन्ना हिज़्बल्लाह, तो ये जो है अल्लाह का गुरोह है, अल्लाह की जो पार्टी है, हुमुल गालिबून, तो ये गालिब होने वाली पार्टी है। तो गलबे के लिए भी ये बात सामने आती है कि गलबा अगर चाहते हैं तो उसके लिए ज़रूरी है कि अल्लाह को अपना दोस्त बनाया जाए, अल्लाह के रसूल को अपना दोस्त बनाया जाए,
और उन लोग उन अहले ईमान को अपना दोस्त बनाया जाए जो नमाज कायम करते हैं, ज़कात देते हैं और जो है वो जिन जो आजिज़ी इख्तियार किए हुए। उसके बाद में जो आयत आई है वो अहले ईमान को दोस्ती और दुश्मनी के ताल्लुक से बताई गई और ये कहा गया कि उन लोगों को दोस्त ना बनाओ जो जिन्होंने तुम्हारे दीन को जो है मजाक बना के रखा हुआ है। तो यहाँ दोस्ती और दुश्मनी का भी मियार बताया जा रहा है। तो हमको ज़रूरी है कि हम इन आयतों का मुताला करें खुसूसन, वरना ये पूरी सूरत भी अगर हम इसको पढ़ते हैं इसमें बहुत सारे अहकामात हैं और ऐसी ऐसी आयतें हैं जो हमारे लिए रहनुमाई का जो मामला रखती हैं। तो हमारे लिए ज़रूरी है कि सूरह मायदा हो और जो तमाम सूरतें हैं जो हमारे लिए बहुत अहम हैं तो हम उसका मुताला करें और देखें कि इन आयतों के अंदर जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हमारे लिए जो रोशनी और जो नूर रखा है उस नूर के ज़रिए से हम दुनिया के अंधेरों से निकल सकते हैं और जो है अल्लाह के जो रोशनी की तरफ हम जा सकते हैं। तो हमारे लिए ज़रूरी है कि हम अल्लाह ताला के कलाम को पढ़े, समझे और गौर व फ़िक्र करें और पूरी दुनिया में जो है इसको फैलाएं, इसको गालिब करने की जद्दोजहद करें। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें कहने सुनने से ज़्यादा अमल करने की तौफीक अता फ़रमाए। वाखिर दुआना अनिल हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।